फेसबुक स्टोरी साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम। आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि फेसबुक स्टोरी में साउंड ऑप्शन साउंड क्यों नहीं आ रहा और जो प्रॉब्लम देखने में रही है इसको प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखना। आपको दबा कर रखिएगा एफ इन्फो पे क्लिक करेगा, प्ले यहाँ पर फेसबुक को दबा कर रखिएगा, एफ इन्फो पे क्लिक करेगा, स्टोरेज एंड कैच पे आपको क्लिक कर दीजिएगा। स्टोरेज एंड कैच पे जैसे ही क्लिक करोगे कुछ इस इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। स्टोरेज एंड कैच पे क्लिक करना है और क्लियर कैच कर दीजिएगा। क्लियर कैच करने के बाद आपको कुछ इस इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको बैक आ जाना। बैक आने के बाद आपको सिंपली क्या करना, प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिएगा। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस इंटरफेस ओपन होता है। आप फेसबुक सर्च करिएगा। फेसबुक जैसे ही सर्च करोगे फेसबुक देखने को मिलेगा। आपको फेसबुक को अपडेट कर लीजिएगा। अगर आपका फेसबुक अपडेट देखने मिलता है अपडेट कर लीजिएगा और फिर आपको इसको ओपन करके देखना कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है या नहीं। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होता तो एक सेटिंग और करनी है गाइस, जो कि आपको देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर फेसबुक को दबा कर रखिएगा, एफ इन्फो पे क्लिक करेगा, स्टोरेज एंड कैच पे क्लिक करेगा, क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा इसकी कर देनी है। क्लियर ऑल डाटा करने से पहले एक बात याद रख लेना कि फेसबुक आईडी का पासवर्ड वगैरह है वो याद होना चाहिए ताकि आप पे लॉगिन करो तो आपको दिक्कत ना हो। तो फेसबुक पासवर्ड है वो चेंज कर लीजिएगा। अगर याद नहीं है तो चेंज करने के लिए कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपको वीडियो बता दूंगा। मेरा वीडियो भी बनाया हुआ है तो वो वीडियो देख लीजिएगा। अब आपको गाइस क्या करना है, ऐसा करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा और ट्राई करके देखना आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता सॉल्व तो मेरे को बता देना कि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो और बना दूंगा ताकि आपकी आसानी से और ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ये प्रॉब्लम इस तरह से सॉल्व कर पाओगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए। आज का वीडियो इस तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक रखना अपने ख्याल। जय हिंद, जय भारत।